नीदरलैंड्स की टीम आज पहली बार T20 में आमने सामने होगी। ये मुकाबला सिडनी क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाएगा। यहाँ की पिच बैटिंग फ्रेंडली मानी जाती है। ज्यादातर मैच हाई स्कोरिंग रहे हैं, साथ ही स्पिनर्स को भी मदद मिलने की उम्मीद है। भारत की ओर से प्लेइंग 11 में बदलाव की गुंजाइश नहीं दिखाई दे रही है। वहीं नीदरलैंड्स की टीम भी भारत को कड़ी टक्कर दे सकती है। पाकिस्तान को हरा चुकी इंडियन टीम नीदरलैंड्स को बड़े अंतर से हराकर नेट रन रेट को बेहतर करने की कोशिश करेगी, तो बांग्लादेश को कड़ी टक्कर देने वाली नीदरलैंड्स भारत को हराने के इरादे से उतरेगी।